वेलकम टू कार बस फरीदाबाद गाइज। आज आपके लिए लेके आए हैं स्कोडा रैपिड ऑटोमेटिक गाड़ी डीजल में 2017 मॉडल गाड़ी है। ये 2017 मॉडल 85,000 किलोमीटर चली है, 85,000 किलोमीटर डीजल इंजन ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन स्टाइल वेरिएंट है। ये सबसे टॉप मॉडल है और आपको गाड़ी दिखा देते हैं। गाड़ी बहुत ही बढ़िया एक्सेलेंट कंडीशन गाड़ी है। ये देखिएगा, ये आउटर लुक गाड़ी का बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन है गाड़ी की। डीजल इंजन ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन और माइलेज की बात करें तो 25 की माइलेज है गाड़ी की आराम से। ये देखिएगा, बहुत ही मिंट कंडीशन है। और ज़्यादा जानकारी के लिए दिए गए नंबर के ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच गाइज।